कैसी होनी कैसी समय चल रहा भूपेश सोच विचार को बताइए। भूपेश सब जान भूपेश अच्छा भूपेश भैया के बारे में गलत तो नहीं बता रही। भूपेश धनु राशि का शगुन विचार। ये प्रश्न करने वाली माँ से शगुन आपका अच्छा है। आप इसे कार्य बड़ी सावधानी से करते हैं, परंतु कोई ना कोई रुकावट आ जाती है। जिनको अपना सहयोगी समझते हैं वही वक्त के साथ बहुत दूर खर्च करने के बाद भी सफलता ये लाभ नहीं मिल पाता। आपको चाहिए कि एक एक्सपीरियंस या निश्चित की अंगूठी अपने हाथ में अवश्य धारण करें, शीघ्र लाभ होगा।